एक दिन बंदर और गधा आपस में बातें कर रहे थे। गधा बोला, मैं बहुत ताकतवर हूं, बोझ उठा सकता हूं। बंदर बोला, मैं बहुत होशियार हूं, हर जगह कूद सकता हूं। तभी बकरी आई और बोली, तुम दोनों में कोई काम का नहीं, असली काम तो मेरा है, दूध देना। यह सुनकर मुर्गा बोला, सही कहा, लेकिन सुबह उठाने का काम तो मैं करता हूं। तभी कुत्ता हंसते हुए बोला, और घर की रखवाली मेरा काम है। सब जानवर एक दूसरे की बात सुनकर हौस पड़े और बोले, सच है, हर किसी की अपनी अहमियत है।